अस्सलामुअलैकुम, गोगी टेक में आपका स्वागत है। दोस्तों फाइनली Realme 3 मेरे पास आ चुका है और इस बार जो फ्लिपकार्ट की जो पैकिंग है काफ़ी बढ़िया यहाँ पर पैक किया है इस बार फ्लिपकार्ट ने। और पिछली बार मेरा Note 7 जो मैंने परचेज किया था तो बॉक्स पूरा फटा हुआ आया था, लेकिन इसमें इस बार काफ़ी बढ़िया यहाँ पर पैकिंग आई है और फटाफट इसका भी हम अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। तो बॉक्स जैसे हमें ओपन करते हैं तो उसमें हमें मिलता है एक Realme 3 का बॉक्स, कुछ इस तरह से ग्रे और येलो कलर में। हालांकि जो Realme U1 है उसके बाद जो बॉक्स का कलर चेंज हुआ है और बॉक्स का जो क्वालिटी जो बोलते हैं वो भी काफ़ी यहाँ पर बढ़िया हो चुका है Realme का। कुछ इस तरह से जो पैकिंग यहाँ पर किया गया है और यहाँ पर देखिए एक बिल है। अभी हम इसको साइड में हटा लेते हैं और साथ ही साथ कुछ बॉक्स यहाँ पर देखिए 3 नीचे लिखा हुआ है Realme, और यहाँ पर देखिए राइट और लेफ्ट Realme 3 लिखा हुआ है और नीचे यहाँ पर कुछ भी नहीं है। और पीछे देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है Realme 3 और यहाँ पर देखिए इसका जो मॉडल नंबर है और यहाँ पर कलर जो है डायनामिक ब्लैक और IMEI नंबर वगैरह यहाँ पर लिखा हुआ है। और इसका जो सार रेटिंग है यहाँ पर देखिए 0.976 हेड के लिए और 0.261 बॉडी के लिए, और ज़्यादा कुछ नहीं है। 3GB रैम, 32GB स्टोरेज। और यहाँ पर देखिए पीछे भी कुछ दिया गया है। जो कैमरा है इसमें 13+2 मेगापिक्सल का बैक कैमरा मिल जाता है और जो फ्रंट कैमरा है 13 मेगापिक्सल का कैमरा। और जो इसकी जो स्क्रीन है वो है 6.2 इंचेस का HD+ डिस्प्ले है। 4230 mAh की बैटरी। और यहाँ पर जो इसका प्राइस है 10,999 यानी लगभग 11,000 रुपये, लेकिन ये आपको बड़ी आसानी से 9,000 में आपको ये मिल जाता है। तो चलिए फटाफट अभी इसका हम अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। दोस्तों बॉक्स जैसे हमें ओपन किया और अंदर एक छोटा सा बॉक्स मिल जाता है और उसका भी जो कलर है ग्रे और येलो कलर में। और साथ ही साथ यहाँ पर Realme, ट्विटर, फेसबुक और यूट्यूब उसका आप चाहे तो फॉलो कर सकते हैं। और यहाँ पर देखिए जो पहली चीज़ है वो है सिम एडिक्शन टूल। और यहाँ पर देखिए जो नेक्स्ट चीज़ मिल जाती है एक वारंटी इंफॉर्मेशन और यूज़र गाइड, और ये तो कोई पढ़ता नहीं है तो इसे भी एक बार हम साइड में हटा लेते हैं। और ये है TPU केस की जो क्वालिटी है काफ़ी बढ़िया यहाँ पर है। ये है अपना डिवाइस और यहाँ पर देखिए कुछ इस तरह से पैक होकर आया है। इसे एक बार हम साइड में हटा लेते हैं और क्या कुछ मिल जाता है देख लेते हैं। और इसमें 2 चीज़ें आपको दिख जाती हैं। ये है पहला चीज़ माइक्रो USB टू USB केबल, चार्जिंग और डेटा सिंकिंग के लिए। और जो नेक्स्ट चीज़ है वो है एक पावर अडेप्टर। कुछ इस तरह से यहाँ पर देखिए जो पावर एडाप्टर यहाँ पर देखिए जिसका जो रेटिंग है 5 वोल्ट 2 एम्पेयर। यहाँ पर देखिए आपको Realme लिखा हुआ है ऊपर। इस बार यहाँ पर कोई भी ओप्पो वगैरह यहाँ पर नहीं लिखा हुआ। हालांकि जितने भी जो Realme के डिवाइस आते थे उसके ऊपर यहाँ पर ओप्पो बोल के लिखा हुआ दिखाई देता था, लेकिन इस बार नहीं है। अभी हम चलते हैं अपने फ़ोन के तरफ, कैमरा कर ले फोकस। और यहाँ पर देखिए 2 सिम और एक SD कार्ड आप साथ में लगा सकते हैं। इसमें कोई आपको गुंजाइश नहीं कि हाइब्रिड सिम स्लॉट वगैरह कोई भी नहीं है। 2 सिम और साथ ही साथ एक SD कार्ड लगा सकते हो। और यहाँ पर कुछ वार्निंग लिखी हुई है लेकिन इसकी ज़रूरत नहीं है। और पीछे देखिए एक स्टिकर है, स्टिकर को भी हम हटा लेते हैं। और जो यहाँ पर देखिए जो कलर है डायनामिक ब्लैक और ब्लू कलर का जो कॉम्बिनेशन है काफ़ी बढ़िया यहाँ पर दिख रहा है। और यहाँ पर देखिए जो फिंगरप्रिंट स्मजेस आ जाते हैं ग्लॉसी लुक डिज़ाइन के साथ, जो फिंगरप्रिंट स्कैनर और जो डुअल रेयर कैमरा और कुछ इस तरह से यहाँ पर दिख जाता है। ऊपर यहाँ पर कुछ भी नहीं है, कुछ भी मतलब कुछ भी नहीं है। तो यहाँ पर देख सकते हो आप।
दोस्तों मैंने फ़ोन को पूरी तरह से यहाँ पर सेट किया हूँ और यहाँ पर देखिए जो डायनामिक ब्लैक कलर कुछ इस तरह से दिख जाता है। कुछ हिस्सा ब्लैक है, कुछ हिस्सा ब्लू है और कुछ हिस्सा दोनों मिक्स है। और यहाँ पर देखिए रियलमी लिखा हुआ है और कुछ इस तरह से देखिए पीछे आपको एक फिंगरप्रिंट स्कैनर मिल जाता है और डुअल रेयर कैमरा 12+2 मेगापिक्सल का उसके के साथ साथ और एलईडी फ्लैश मिल जाती है, सिंगल है और ऊपर यहाँ पर कुछ भी नहीं है, हालांकि मैंने पहले ही आपको बता चुका हूँ। और आपको लेफ्ट में मिल जाता है एक सिम ट्रे, 2 सिम और एक एसडी कार्ड साथ साथ लगा सकते हो। और वॉल्यूम डाउन और अप बटन मिल जाता है कुछ इस तरह से। देखिए बटन की जो फीडबैक है काफ़ी बढ़िया है। और राइट में आपको सिर्फ और सिर्फ एक ही बटन मिल जाता है पावर लॉक अनलॉक के लिए कुछ इस तरह से। और यहाँ पर देखिए नीचे आपको 3.5 mm हेडफोन जैक, सेकेंडरी नॉइस कैंसलेशन माइक और यूएसबी पोर्ट और एक स्पीकर ग्रिल मिल जाता है। अभी हम चलते हैं फ़ोन के सेटिंग्स में और उसी के साथ साथ आपको बता देते हैं कि जो इसका जो फिंगरप्रिंट स्कैनर और फेस अनलॉक, और यहाँ पर देखिए मैंने फेस अनलॉक और फिंगरप्रिंट स्कैनर दोनों को यहाँ पर सेट किया हूँ। और फिंगरप्रिंट की जो रिस्पॉन्सनेस है काफ़ी बढ़िया यहाँ पर है। और कुछ इस तरह से देखिए मैंने यहाँ पर टैप करते ही यहाँ पर अनलॉक हो गया। और एक बार आपको बता देता हूँ कुछ इस तरह से। देखिए मैंने टैप किया और यहाँ पर अनलॉक, टैप अनलॉक, टैप अनलॉक। देखिए कुछ इस तरह से काफ़ी बढ़िया यहाँ पर फिंगरप्रिंट काम कर रहा है, लेकिन उससे भी ज़्यादा आपको फेस अनलॉक यहाँ पर मिल जाता है कुछ इस तरह से। देखिए यहाँ पर मैंने फेस अनलॉक भी सेट किया हूँ। फेस अनलॉक ये कितना इंस्टेंट काम करता है मैं आपको बताता हूँ। अभी देखिए यहाँ पर मैंने अभी तक मेरा चेहरा इसे नहीं दिखाया, तो एक बार देखिए यहाँ पर मैंने अभी यहाँ पर टैप करता हूँ कुछ इस तरह। देखिए जैसे ही मैंने टैप किया तो फ़ौरन यहाँ पर अनलॉक होगा। ये देखिए कितना फास्ट है, जैसे मैंने टैप किया और अनलॉक, टैप और अनलॉक। इतना फास्ट है कि 1 सेकंड से भी कम के समय में आपका ये फेस अनलॉक हो जाता है। और फिंगरप्रिंट स्कैनर से भी ये फेस अनलॉक ही काफ़ी बढ़िया काम करता है। तो ये एक मुझे काफ़ी यहाँ पर अच्छा लगा। ये जो फेस अनलॉक है इतना काफ़ी बढ़िया काम करता है और इसके बावजूद भी ये का सिक्योर नहीं है। तो कैसा नहीं है मैं आपको इस वीडियो के आखिरी में बताऊंगा। तो दोस्तों ये तो हो गई, अभी हम चलते हैं सेटिंग्स में और उससे पहले आपको नोटिफिकेशन बार दिखाते हैं कुछ इस तरह से। देखिए जो नोटिफिकेशन बार है कलर वाइज 6 पे मिल जाता है और जो नोटिफिकेशन बार टोटल यहाँ पर चेंज हो चुका है। तो चलिए अभी हम फटाफट सेटिंग्स में चलते हैं कुछ इस तरह से। देखिए कहाँ पर है अबाउट फ़ोन, तो ये देखिए यहाँ पर अबाउट फ़ोन है। और अबाउट फ़ोन में देखिए क्या कुछ मिल जाता है। जो डिवाइस नेम है Realme 3, मॉडल नंबर है, कलर और 6 है। उसके बाद देखिए एंड्रॉयड का वर्जन जो 9.0 है और ये एक काफ़ी बड़ी बात है क्योंकि लेटेस्ट एंड्रॉयड का वर्जन यहाँ पर मिल जाता है पाए। और क्या कुछ मिल जाता है देख लेते हैं। और इसमें आपको मिल जाता है एक एक्टा कोर P70 प्रोसेसर, 3 GB का रैम, 32 GB में से आपको 19.3 GB फर्स्ट बूट में अवेलेबल मिल जाती है। सिक्योरिटी पैच है वो है 5 जनवरी 2019 का। तो बस अभी हम चलते हैं कैमरा के तरफ। इसका जो कैमरा है बहुत कुछ यहाँ पर हाईलाइट किया है और कैमरा में क्या कुछ मिल जाता है देख लेते हैं। इसमें आपको पीछे मिल जाता है एक 12+2 मेगापिक्सल का रेयर कैमरा जिसका अपर्चर है वह f1.8 का। दोस्तों मैंने यहाँ पर कुछ कैमरा सैंपल लेके आया हूँ और फर्स्ट इम्प्रेशन में मुझे इतना खास तो नहीं लगा ये कैमरा, हालांकि इसका अपर्चर वह f1.8 है। तो डिटेलिंग यहाँ पर उतना खास नहीं है। और भी मैंने कुछ कैमरा सैंपल लेके आया हूँ और देखिए और खुद आप डिसाइड कीजिए कि इसका कैमरा कैसा है कैसा नहीं है। दोस्तों कुछ इस तरह से हमें कैमरा सैंपल तो देखने को मिल जाते हैं। अगर हम सीधे सीधे Redmi Note 7 को कंपेयर करते हैं तो इससे भी बढ़िया उसका कैमरा है। और हालांकि इसका जो अपर्चर है f1.8 का है। अगर Realme चाहे तो और भी अच्छा हो सकता था। ये देखिए मैंने आपको यहाँ पर इसका जो फेस अनलॉक है ये सिक्योर नहीं है। कैसे सिक्योर नहीं है आपको बताता हूँ। देखिए मैंने यहाँ पर फ़ोन को यहाँ पर जैसे मैंने आपको फेस दिखाया अनलॉक हो गया। और ये सामने का जो चीज़ है ये है मिरर। अभी देखिए यहाँ पर मिरर को मैं आपको बताता हूँ। मिरर में
कुछ देखिए, जैसे मेरा मिरर को मेरा फेस दिखता है, ये देखिए, मैं यहाँ पर कुछ भी दिख रहा आपको, देखिए मिरर में मेरा चेहरा देखने के बावजूद भी क्या है, ये फेस अनलॉक हो रहा है। तो इसलिए क्या है, इसका जो फेस अनलॉक है ये सिक्योर नहीं है। और अगर हम दूसरे फ़ोन की बात करते हैं तो दूसरे फ़ोन ऐसा नहीं, कभी भी ये नहीं करते। तो बस इतना ही था इस वीडियो में। अगर इस वीडियो आपको पसंद है पर लाइक करना, शेयर करना, और साथ साथ मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना, क्योंकि मैं इसी तरह के लिए वीडियो लाता रहूँगा। तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया, थैंक यू।